पक्षियों की ऐसी आवाजें जिसे सुनकर किसी की भी पैंट गिली हो जाए। नंबर 1 है कीवी। दूसरा है शूबिन, जो जब भी कुछ बोलता है तो लगता है कि आतंकवादी आ गए। अगला है लू, जो अपने छोटे से शरीर से ऐसी आवाज निकालते हैं जिसे अगर कोई रात में सुन ले तो उसका कुछ और निकल जाए।